नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है माय फैमिली लैब्स में। आज हम बात करेंगे कॉमन कोल्ड यानी जुकाम के बारे में। सर्दी जुकाम दुनिया की सबसे आम बीमारियों में से एक है। ये आमतौर पर वायरस इन्फेक्शन की वजह से होता है। कॉमन कोल्ड के वायरस छींकने, खांसने या संक्रमित चीजों को छूने से फैलते हैं। इसके लक्षण हैं नाक बहना, छींक आना, गले में खराश, हल्का बुखार और थकान। इससे बचाव के लिए बार बार हाथ धोएं, संतुलित आहार लें, पर्याप्त नींद लें और संक्रमित लोगों से दूरी बनाए रखें। कॉमन कोल्ड आमतौर पर 5 से 7 दिनों में खुद ही ठीक हो जाता है। आराम, पानी और गर्म तरल चीजें पीना मदद करता है। अगर लक्षण लंबे समय तक बने रहे तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। तो दोस्तों, जुकाम भले ही आम हो, लेकिन सावधानी और सही देखभाल से आप जल्दी ठीक हो सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें।